JBL Flip 6 अमेज़ॉन से ऑर्डर किया था, जो कि 12,000 का मिला है। प्राइस प्रिंट 14 है। JBL Flip 6, इसमें एक केबल C टाइप और यूज़र मैनुअल है। JBL Flip 6 काफ़ी अच्छी क्वालिटी का है ये। और अपने पास JBL Flip 4 भी रखा हुआ था। ये इस पे वाइट कलर का था, जिसको ब्लैक किया हुआ है। ये भी ओरिजिनली है। तो ये है डिफरेंस। इसको ऑन करते हैं। ये ब्लिंक होता है, ये बैटरी इंडिकेटर है, चार्जिंग C टाइप चार्जिंग है, कनेक्ट हो गया है। साउंड बढ़िया है।